मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन। मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन बिहार राज्य के जहानाबाद जिले में पड़ता है। मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन पूर्व मध्य रेलवे जोन के दानापुर डिवीज़न में पड़ता है। मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन गया पटना रेल मार्ग पर स्थित है। मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म की संख्या 2 है। मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन पर पैसेंजर और एक्सप्रेस ट्रेन मिलाकर कुल 28 ट्रेनों का ठहराव है। गया जंक्शन से मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन की दूरी 31 किलोमीटर है और पटना जंक्शन से मखदुमपुर गया रेलवे स्टेशन की दूरी 61 किलोमीटर है। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।